अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ हकीम ख्वाजा मोहम्मद नईम, सलीम दवाखाना बुलवाल की तरफ से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। हमारा जो आज का नुस्खा है ये है कफरोक सिरप का। खांसी के लिए बेसिक ये सिरप है और जो इसके अंदर अज्जा शामिल हैं, सबसे पहले मैं आपको उनसे मुतारफ़ करवा देता हूँ। लेकिन इससे पहले आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो मेरे चैनल के ऊपर जो जितने भी दोस्त मौजूद हैं और जो मौजूद नहीं हैं लेकिन मेरे चैनल को देखते हैं, उनसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें और वीडियो को शेयर कर दिया करें ताकि किसी इंसान का भला हो जाए। आते हैं नुस्खे की तरफ। तो इसके जो अज्जा हैं उसके अंदर मुलट्ठी है, इसकी जो वज़न है, इसका वज़न 250 ग्राम है। उसके बाद इसमें बरगे बिनक्शा है, बरगे बिनक्शा का जो वज़न है वो भी 250 ग्राम है। इसके बाद इसमें तुख्म ख़त्मी है, इसका वज़न 125 ग्राम है। और इसके बाद इसमें तुख्म खुबाजी है, तुख्म खुबाजी का वज़न भी 125 ग्राम है। इसके बाद इसमें पेपरमिंट, साथ पेपरमिंट मेंथोल, इसका वज़न 5 ग्राम है। चीनी इसमें 5 किलो शामिल होगी और पानी का जो वज़न होगा वो 8 किलो होगा। 8 किलो पानी के अंदर इन तमाम अद्वियात को आपने भिगोना है। याद रखिए मुलट्ठी जो है वो काफ़ी हार्ड होती है, तो इसको आपने थोड़ा सा कूट लेना है। इस तरह कूटना है कि ये नरम हो जाए और इसके अंदर जो मेन जूस होता है वो पानी के अंदर शामिल हो जाए, आपका जो शांदे के में शामिल हो जाए। इन तमाम अद्वियात को आपने 8 किलो पानी के अंदर भिगो देना है। 8 घंटे पड़ा रहने दें। 8 घंटे के बाद इसका आपने जुशांदा बनाना है। आगे जो तरीका है वो आपको साथ साथ आपको बताते जाएंगे। जी, ये हमारा जो है 8 किलो पानी, इसके अंदर हमने अब तमाम अज्जा को डिप कर देना है। और इसके फ़ायदे जो आपको मैं बता दूं कि ये सिरप हर किस्म की खांसी, गले की खराश, गले की खिचखिच, गले की सोजिश, नज़ला ज़ुकाम, आवाज़ का बैठना, मैदा की जलन को मुजर्रब व आज़मूदा नुस्खा है और ये मामूल मतम नुस्खा है। तरीका इस्तेमाल इंशाल्लाह आपको साथ बता दिए। ये गर्म पानी के एक कप में 2 चम्मच आप इस शरबत के डालेंगे और चाय की तरह आपने पीना है, या वैसे ही 1 चम्मच दिन में 2 से 3 मरतबा ले सकते हैं। ये शरबत बहुत से अंग्रेज़ी शरबतों को पीछे छोड़ जाता है। फ़वाइद के लिहाज से अल्हम्दुलिल्लाह ये मामूल मतब नुस्खा है जो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। बनाने का जो तरीका है वो साथ साथ वीडियो में आपको बता दिया जाएगा। ये हमारा जो शांदा जो है कफरोक शरबत का वो तैयार हो चुका है। इसको हमने छान लिया है। ये जो इसमें से हमारा खाम मटेरियल निकला, इसको हमने छाना है। छानने के बाद हमने दोबारा अब इसकी पकाई करनी है शरबत की शक्ल में। तो इसमें ये हम 5 किलो चीनी शामिल करेंगे और इसको आज जो हम शरबत बनाएंगे, शरबत का कवाम बनाने के बाद जो वीडियो है वो आपको इंशाल्लाह साथ साथ मिलती रहेगी। अब इसमें चीनी शामिल करनी है हमने। चीनी शामिल करने के बाद हम इसमें डालेंगे 7 लीमू। 7 लीमू की जो मकदार है वो 1 ग्राम होती है 1 लीटर बोतल के लिए, ये याद रखिएगा। 7 लीमू के बगैर आपका शरबत सही नहीं बनेगा, क्योंकि मैल वगैरह जो है वो 7 लीमू से ही उतरेगी।
ये चीनी हम शामिल कर रहे हैं शरबत में। जब 1-2 उबाल अच्छी तरह आ जाएंगे तो फिर 7 नींबू शामिल किया जाएगा। और 7 नींबू की मिकदार आपको बता दी गई है कि फी लीटर बोतल में 1 ग्राम शामिल करना होता है जी। ये हमारा जो शरबत है काफरोक सिरप, ये तैयार हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसको कवाम के ऊपर बिल्कुल सही कवाम करके उतारा गया है। अब हम इसमें डालेंगे सद पुदीना, पेपरमिंट, मेंथोल। इसको हमने ब्रीक किया है। ब्रीक करने के बाद अब इसमें ये शामिल कर रहे हैं। इसको अच्छी तरह मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद जो है ये शरबत जब आपका नीम गर्म रह जाए, तैयार होने के बाद नीम गर्म रह जाए तो उस वक्त आपने डालना है। ठंडा हो जाएगा शरबत आपका तो फिर ये मिक्स नहीं होगा। अब देखें 1 मिनट के अंदर वो मिक्स हो गया है, क्योंकि ये शरबत जो है अभी नीम गर्म है। अब हम इसमें जो मिकदार है हमारी 7 लुबान की वो हम शामिल करेंगे। 7 लुबान इसलिए शामिल किया जाता है कि आपका जो है शरबत ख़राब ना हो, क्योंकि इसकी एक्सपायरी जो होती है वो ज़्यादातर 2 साल होती है। तो इसको इसलिए शामिल किया जाता है कि अगर कवाम कुछ के अंदर कुछ कमी बेशी रह जाए तो ये साथ उसको ख़राब नहीं होने देता। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद जब आपका 7 लुबान अच्छी तरह मिक्स हो जाए तो ये ओरिजिनल कलर है इस शरबत का। अगर आप इसको ओरिजिनल कलर के ऊपर रखना चाहते हैं तो इसमें फिर कलर शामिल करने की ज़रूरत नहीं है। वैसे इसमें रेड कलर शामिल करते हैं क्योंकि इससे खूबसूरती आ जाती है। ये मिकदार जो है काफ़ी हो जाएगी। इससे ज़्यादा अगर डालेंगे तो फिर कड़वाहट आएगी शरबत के अंदर। ये क्योंकि हमने मदद के ऊपर चलाना होता है तो कलर के साथ ज़रा खूबसूरती हो जाती है, वरना कलर डालने की ज़रूरत नहीं होती। देखिए आपका जो शरबत है काफरोक शरबत, काफरोक सिरप, ये तैयार हो चुका है। बनाएं तो मौसम तब्दील हो रहा है तो यहाँ पे इस मौसम में शरबत की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। ये बेसिक नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, इसके अलावा ये गले की ख़राबी, गले की खिचखिच, गले का दर्द, चेस्ट इन्फेक्शन, जकड़न सीने की, गले की जकड़न, दिमाग के अंदर जो नज़ला जम जाता है वहाँ पे भी इसका बेहतरीन रिज़ल्ट है। ये खराज करता है सीने से भी और दिमाग से भी बलगम का। तो बनाएं और दुआओं में याद रखें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें और वीडियो को शेयर कर दें। और वीडियो को लाजमी शेयर कर दिया करें ताकि किसी इंसान का भला हो जाए और अल्लाह पाक की रज़ा हासिल हो जाए। मकसद भी यही है चैनल बनाने का। तो इंशाल्लाह अब सीज़न शुरू हो गया है शरबतों का, जो नज़ला, ज़ुकाम, बुखार के ऊपर चल रहे हैं आजकल। तो इंशाल्लाह मज़ीद जो है वो शरबतों की वीडियो आपको मिलती रहेंगी मेरे चैनल के ऊपर। बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह हाफिज़।